अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। इस वक्त हम जा रहे हैं खपलू वैली से हुशे वैली की तरफ। रास्ते में एक रिजॉर्ट पड़ता है जिसे सेलिंग फ़िश फार्म कहते हैं। हमें यहाँ पता चला कि सेलिंग फ़िश फार्म के करीब दो दरख्त हैं जो बिल्कुल एक जैसे हैं। आप देख सकते हैं कि इन दोनों ट्रीज़ को ट्विन ट्रीज़ कहा जाता है। यही इसकी खूबी है। हम कैप्चर करते जाएंगे रास्ते के खूबसूरत मनाजर जितने भी होंगे। खपलू वैली से हम रास्ते के तमाम मनाजर कैप्चर करते जाएंगे जो भी आएंगे खपलू वैली से हुशे वैली की तरफ। आप इन दोनों दरख्तों को एंजॉय करें कि ये दोनों ट्विन ट्रीज आपको नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल एक जैसे, इंतहाई खूबसूरत। बैक में जो व्यू है वो बुलंदो वाला पहाड़ है। अगर यही दो दरख्त सर्दियों में नज़र आए तो आपको ये जर्द और वाइट नज़र आएंगे, और पीछे जो माउंटेन है वो बिल्कुल वाइट नज़र आएगी। वो सीन मेरा ख्याल है कि बेस्ट सीन होगा इस वैली का। थैंक यू।